أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلو قطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولو صلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيى ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى صدق الله العظيم فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى موسیٰ علیہ السلام کا جادوگروں کے ساتھ میں جو مقابلہ ہوا تو جادوگر لوگ موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ دیکھ کر سجدے کے اندر میں گر گئے. اب یہاں پر عربی اعتبار سے فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ جادوگروں کو سجدے کے اندر میں ڈال دیا گیا, یعنی بے اختیار جب جادوگروں نے دیکھا کہ یہ تو کوئی جادو نہیں ہے. کل پرسو ہی بتایا تھا کہ معجزہ کے اندر میں چیز کی حقیقت بدل جاتی ہے. لاٹھی ہے وہ ازدہا بن گیا تو واقعتاً ازدہا بن گیا. جو ازدہا کی جو صفت ہوتی ہے چھوٹے چھوٹے سانپوں کو کھا جانا, نگل جانا, یہ دیکھا جادوگروں نے تو انہوں نے سوچا کہ یہ کوئی جادو نہیں ہے, یہ کوئی جادوگری سے اوپر کی چیز ہے. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى تو کہنے لگے کہ ہم ایمان لائے ہارون اور موسیٰ کے رب پر. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ نہیں ہے یہاں پر, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم رب العالمین پر ایمان لے آئے. رب العالمین سے ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات مراد لیتے ہیں, لیکن رب العالمین, فرعون اپنے آپ کو رب العالمین کہتا تھا, انا ربکم الاعلی, میں تمہارا بڑا رب ہوں, اور اپنے آپ کو رب العالمین کہتا تھا. اس لیے یہاں پر جو جادوگر تھے انہوں نے جب اپنے ایمان کو ظاہر کیا تو کہنے لگے قالو آمنا برب ہارون و موسیٰ, ایمان لائے ہم ہارون کے رب پر اور موسیٰ کے رب پر. اب پورا معاملہ جو ہے وہ پلٹ گیا. موسیٰ علیہ السلام کو جو ڈر محسوس ہوا تھا اس سے پہلی والی آیت کے اندر میں آیا تھا فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِیفَةً مُوسَى, موسیٰ علیہ السلام کو خوف لگا تھا, ڈر لگا تھا. ڈر اس بات کا لگا تھا کہ اگر میں مقابلے کے اندر میں ہار جاؤں گا تو پھر دعوت اور تبلیغ کا کوئی مقصد باقی نہیں رہے گا, لوگ مجھ پر ایمان نہیں لائیں گے, اللہ پر ایمان نہیں لائیں گے. اور ان کو یہ ڈر تھا اس لیے کہ لاٹھی کی حقیقت وہاں کوہ طور کے اوپر میں دیکھ چکے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ لاٹھی کو زمین پہ مارو تو ازدہا بن جائے گا. اب جب جادوگروں نے اپنا داؤ پیش کیا قال بل القو, موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں سے فرمایا کہ تم اپنا داؤ پیش کرو. فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ أَنَّهَا تَسْعَى, تو جادوگروں نے جو رسیاں اور جو لاٹھیاں ڈالی زمین کے اوپر میں تو
मूसा अलैहिस्सलाम की नज़र के अंदर में उनके जादू की वजह से और नज़र की वजह से सांप नज़र आते थे, अन्नहा तसा, और ऐसा लग रहा था कि ये दौड़ रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम को ये खौफ महसूस हुआ, फौजसा फी नफ्सिही खीफतम मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने दिल के अंदर में खौफ महसूस किया कि मेरे पास में जो मौजीज़ा है लाठी का, अब अल्लाह का हुक्म होगा लाठी को ज़मीन पर फेंकने का, मारने का, तो मैं ज़मीन के ऊपर में लाठी फेंकूँगा तो मेरी लाठी जो अजदह बन जाएगा। यानी ये जो जादूगरों की जो छोटी छोटी लाठियां हैं, जो छोटे छोटे सांप नज़र आते हैं, अब अगर मैं अपनी लाठी डालूंगा तो बड़ा सांप नज़र आएगा, तो फिर फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा लोग यही कहेंगे कि जादूगर ने जो अपना दाव पेश किया तो उन्होंने छोटे छोटे सांप पेश किए, और ये जो मूसा है अलैहिस्सलाम जिन्होंने नबुवत का दावा किया हुआ है, इन्होंने अपना दाव पेश किया तो बड़ा सांप बना दिया उन्होंने, फ़र्क क्या पड़ेगा? तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि वह अल्की माफ़ी यमीनिक, कुलना हमने कहा ला तखब, तुम डरो मत, इन्नक अंतल आला, तुम ही कामयाब रहोगे, तुम ही जीतोगे। वह अल्की माफ़ी यमीनिक, और आपके दाहिने हाथ में जो भी है वो डाल दो, तलकफु मा सनाओ, जो कुछ भी फिरौन के जादूगरों ने मैदान के अंदर में डाला हुआ है इन तमाम को निगल जाएगा, ये सांप निगल जाएगा। ये सुन करके अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से जब ये बात कही गई कि सिर्फ सांप नहीं बनेगा, सांप बनेगा और जो जादूगरों ने जो सांप की शक्ल के अंदर में जो जादू फेंका हुआ है ज़मीन के ऊपर में मैदान के अंदर में, इन तमाम सांपों को निगल जाएगा, तो ही तो फ़ायदा होगा। मूसा अलैहिस्सलाम तभी तो कह सकते हैं कि देखो हम जीत गए। तो तलकफु मा सनाओ, जो कुछ भी जादूगरों ने पेश कर रखा है उसको ये सांप निगल जाएगा, खा जाएगा। इन्नमा सनाओ कैदु साहिर, जो कुछ भी उन्होंने ज़मीन के ऊपर में डाल रखा है ये जादूगरी का और जादूगरों का मकरू फरेब है। वला युफ्लिहु साहिर हैसु अता, और जादूगर कामयाब नहीं होता है वो जहाँ कहीं भी आता है जाता है। अब ये जब जादूगरों ने देखा कि ये तो सांप तो बन गया, और सांप बनने के बाद भी इन्होंने जितने भी लाठी और रस्सियाँ जो छोड़ रखी थी और सांप लोगों को नज़र आता था, तो नज़रबंदी के ज़रिया से या जादू के ज़रिया से, तो इस सांप ने सबको खाना शुरू कर दिया। ये देख करके फौल किया सहरतु सुज्जदन, तमाम के तमाम जादूगर सजदे के अंदर में बिला इख्तियार गिर पड़े। कालू आमन्ना बि रब्बी हारून व मूसा, के हम ईमान लाए हारून और मूसा के परवरदिगार पर। जादूगरों की ईमान लाने की वजह जैसा कि कल भी बताई थी, इन्होंने देखा कि हमने जो पेश किया हुआ है वो सिहर है, वो जादू है, और ये जो मूसा ने पेश किया है वो जादूगर जादूगरी से ऊपर की बात है, सिहर से ऊपर की बात है, इसलिए वो मुसलमान बन गए। यहाँ एक बात कहना बाकी रह गई थी कि ये सिहर क्या है, सिहर की हकीकत क्या है। उलमाए किराम ने उसके ऊपर में मुस्तकिल किताबें भी लिखी हुई है, और तफसीर की किताबों के अंदर में भी ये चीज़ पाई जाती है। इस आयत की तफसीर में मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब पाकिस्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने ये पहले पारे की जो आयत है, इस आयत की तफसीर इन आयतों के नीचे बयान फरमाई है। वत्तबिउ मा तत्लु शयातीनु अला मुल्कि सुलेमान वमा कफर सुलेमानु वलकिन्नस शयातीन कफरु, वत्तबिउ मा तत्लु शयातीनु अला मुल्कि सुलेमान। ये जो पूरी आयत है मुफ्ती शफी साहब पाकिस्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने हमारी ये जो सूरह ताहा की जो ये आयतें चल रही है इनकी तफसीर के अंदर में ये आयतें नकल फरमाई है। उलमाए किराम ने लिखा है कि बेहतरीन तफसीर, आला दर्जे की तफसीर, उम्दा दर्जे की तफसीर वो है कि कुरान की आयतों की तफसीर कुरान की आयतों के जरिया से की जाए, ये बेहतरीन आला दर्जा की तफसीर ये कहलाती है। दूसरे नंबर की जो तफसीर होती है वो तफसीर है
कि कुरान पाक की तफसीर अहादीस के जरिए से की जाए और वो भी सही हदीसें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीसों से किया जाए। नंबर तीन पर अक्वाल सहाबा से की जाए, कुरान की आयत से, उसके बाद में अहादीस से, और तीसरे नंबर पर अक्वाल सहाबा, सहाबा किराम के अक्वाल से की जाए। आप बार बार सुनते हैं कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने यह फरमाया, अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने यह फरमाया, अब्दुल्लाह इब्न उमर ने यह फरमाया, फलाने सहाबी ने यह फरमाया, ये तफसीर है, ये तीसरा दर्जा है इसका। और चौथे दर्जे की तफसीर वो है कि कुरान पाक की तफसीर ताबईन और तबे ताबईन के अक्वाल और उनके कौल और उनकी बातों को लेकर के की जाए। फिर उसके बाद में नंबर लुगत का है और उसके बाद में जो है अहले अरब के जो मुहावरात हैं उनकी बोल चाल और उनकी जो अरबी ज़बान की भाषा वगैरह है, इस एतबार से तो ये बेहतरीन तफसीर ये है कि इन्हीं आयतों के ज़रिए से हम तफसीर करते हैं। वत्तबऊ मा तत्लु शयातीन अला मुल्क सुलेमान, पैरवी की उन लोगों ने कि जो शैतान और शयातीन पढ़ते थे सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में, अला मुल्क सुलेमान, सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में। वमा कफर सुलेमान, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र नहीं किया, वलाकिन शयातीन कफरू, लेकिन शैतानों ने कुफ्र किया। युअल्लिमून अन्नास सिहर, ये शयातीन लोगों को सिहर सिखलाते थे, जादू सिखलाते थे। वमा उन्ज़िला अलल मलकैन बिबाबिल हारूत व मारूत, और वो जो दो फरिश्तों के ऊपर में नाजिल किया जाता था, उतारा जाता था बाबुल के अंदर में, यानी हारूत और मारूत पर इनकी त्यौहार पैरवी करते थे। इस आयत की तफसीर के अंदर में अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि फरिश्तों के अंदर में एक बातचीत हुई, फरिश्ते ये कहने लगे कि ये इंसान अल्लाह ताला की नेमतों को इस्तेमाल करता है, अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों को खाता है और अल्लाह ताला की नाफरमानी करता है। तो इंसान के ऊपर में लानतान कर रहे थे फरिश्ते। उनमें से अल्लाह तबारक व ताला ने तीन फरिश्तों को ज़मीन पर उतारा, और तीन फरिश्ते थे, एक तो हारूत, दूसरा मारूत और तीसरा फरिश्ता, अभी नाम उसका मेरे जहन में नहीं है, तीसरा फरिश्ता। ये तीन फरिश्तों ने यूँ कहा कि अगर हम ज़मीन पर जावें तो हम अल्लाह की नाफरमानी ना करें। इंसान अजीब व गरीब है, अल्लाह ताला की नेमतों को खाते हैं और अल्लाह की नाफरमानियाँ करते हैं, गुनाहों के कामों के अंदर मुब्तला रहते हैं। तो अल्लाह तबारक व ताला ने तीन फरिश्तों को ज़मीन के ऊपर में उतारा, और ज़मीन पर उतारने से पहले उनकी जो सिफत थी फरिश्ता होने की, ये फरिश्ता होने की सिफत और फरिश्ता होने की खासियत अल्लाह तबारक व ताला ने निकाल दी। यानी फरिश्ता होने की हालत में नहीं आए, इंसान होने की हालत के अंदर में इनको दुनिया के ऊपर में उतारा गया। यानी फरिश्ते की सिफत, जैसे फरिश्ते खाते नहीं, फरिश्ते पीते नहीं और फरिश्ते सोते नहीं, ला यअसून अल्लाह मा अमरहुम व यफअलून मा युअमरून, कि अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते और अल्लाह जो कुछ भी उनको हुक्म देता है उसको वो करते रहते हैं, ये फरिश्तों की सिफत है। इंसान की सिफत, इंसान गुनाह भी करता है और इंसान नेकी का काम भी करता है, अल्लाह की फरमा बरदारी भी करता है, नाफरमानी भी करता है। इंसान के लिए खाना भी है, पीना भी है, सोना भी है, जीना भी है, और बीवी बच्चों की सारी जिम्मेदारियां वगैरह जो इंसानी सिफत है और खासियत है, ये फरिश्तों के अंदर में नहीं है। इसीलिए तो अल्लाह तबारक व ताला ने रसूल बनाकर फरिश्ते को नहीं भेजा। अल्लाह ताला खुद कुरान पाक के अंदर में फरमाते हैं कि अगर रसूल और अम्बिया अलैहिस्सलाम जो दुनिया में आए और इंसान की शक्ल के अंदर में उनको इंसानों ही में से रसूल बना करके भेजा, अगर फरिश्ते को भेजते तो ये कहते कि ये तो फरिश्ता है, इसको कहाँ कमाने की फिक्र, कहाँ खाने की फिक्र, कहाँ सोने की फिक्र, कहाँ बीवी बच्चों की फिक्र, कहाँ मुआशरा और कहाँ मामला, उसको क्या फिक्र है, तो ये कहते हैं। इसलिए अल्लाह तबारक व ताला ने इंसान ही को नबी बना करके भेजा। तो तीन फरिश्तों ने कहा कि हम जाते हैं ज़मीन पर, ज़मीन पर उतारने से पहले अल्लाह ताला ने
उनकी जो फरिश्तों की सिफत और खासियत थी वो निकाल दी और इंसानी खासियत और सिफत उनके अंदर में डाल दी। तीन फरिश्ते उतरे। ये हारूत और मारूत के अलावा जो तीसरा फरिश्ता था, जैसे जमीन के ऊपर में उतरा, तफ़सीर इब्ने कसीर के अंदर में लिखा हुआ है कि जैसे जमीन के ऊपर में उतरा और उसने औरतों को देखा, नौजवान लड़कियों को देखा और ये सब चीज़ें देखा, तो वो वापस चला गया आसमान पर, वापस चला गया और ये कह कर के गया कि इस हालत के अंदर में मैं अपने आप को गुनाह से बचा सकता नहीं हूँ, तो वो वापस चला गया। फिर उसके बाद में जो दो फरिश्ते थे हारूत और मारूत, ये ज़मीन के ऊपर में रहे। तो इनका तस्किरा है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने के अंदर, अच्छा बाज़ लोग यूँ कहते थे कि नाऊदु बिल्ला सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र किया, शिर्क किया सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, अल्लाह ताला ने उसका इनकार किया कि वामा कफर सुलेमान, सुलेमान ने कुफ्र नहीं किया, सुलेमान काफिर नहीं हुए, वलाकिन शयातीन कफरू, लेकिन शैतानों ने कुफ्र किया। कैसे कुफ्र किया? युअल्लिमून नास सिहर, ये लोगों को जादू सिखलाते थे, सिहर सिखलाते थे। वमा उन्ज़िल अलल मलकैनि, और वो जो नाजिल किया जाता था दो फरिश्तों पर बाबुल के अंदर हारूत और मारूत के ऊपर में। वमा युअल्लिमानि मिन अहदि, अब ये दोनों फरिश्ते इनको आजमाइश के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन के ऊपर में उतारा था और ये जादू जानते थे। दोनों फरिश्ते किसी को भी जादू सिखलाने से पहले शर्त लगाते थे कि देखो हम तो फितने के अंदर में हैं, हम तो आजमाइश के अंदर में हैं, तुम जादू सीख करके कुफ्र मत करो, तुम काफिर बन जाओगे या तो तुम मुशरिक बन जाओगे। वमा युअल्लिमान मिन अहदिन, हारूत और मारूत ये दोनों फरिश्ते किसी को भी जादू सिखलाते नहीं थे। हत्ता यकूला, यहाँ तक कि वो दोनों फरिश्ते उसको कहते, जादू सीखने वाले को कहते, इन्नमा नहनु फितनतुन, हमको तो अल्लाह तबारक व ताला ने आजमाइश के तौर पर उतारा हुआ है, तो तुम जादू मत सीखो, फला तकफुर, तो कुफ्र मत कर। फयतअल्लमून मिन्हुमा मा युफर्रिकून बिही बैनल मरई व ज़ौजी, चुनांचे लोग सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में उन दोनों फरिश्तों से ऐसी चीज़ें सीखते थे, मा युफर्रिकून बिही, जिस चीज़ के ज़रिया से जुदाई कर दे बैनल मरई व ज़ौजी, मर्द और उसकी औरत के दरमियान। अब कोई आदमी है अपनी औरत के साथ में जा रहा है, किसी को उसकी औरत पसंद आ गई, तब दोनों के दरमियान में जादू किया और ऐसा जादू किया कि इन दोनों मियाँ बीवी के दरमियान के अंदर में झगड़ा कर दिया, जुदाई हो गई और फिर ये शादी करके ले आया, तो इस तौर पर ये जादू करते थे। फयतअल्लमून मिन्हुमा, उन दोनों फरिश्तों से वो लोग सीखते थे, मा युफर्रिकून बिही बैनल मरई व ज़ौजिही, ऐसा जादू कि जिसकी वजह से मियाँ और बीवी के दरमियान के अंदर में जुदाई हो जाए। अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं कि जादू की कोई हैसियत नहीं है कि ये किसी इंसान को नुकसान पहुंचाए जब तक कि अल्लाह तबारक व ताला न चाहे। वमा हुम बिदारिन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, ये जादू सीखते थे लेकिन जादू के जरिया से किसी को भी ये लोग नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे। ये नहीं कि जादू सीख लिया और वो जो चाहे हो जावे और जिसका नुकसान करना चाहे नुकसान कर देवे। अल्लाह के हुक्म के बगैर कोई चीज़ नुकसान दे सकती नहीं है, इल्ला बिइज़्निल्लाह, अगर अल्लाह चाहे नुकसान पहुँचाना तो जादू के जरिया से नुकसान हो सकता है, वरना नुकसान जादू से भी नहीं होगा। वयतअल्लमूना मा यदुर्रुहुम वला यनफाउहुम, और सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में लोग उन फरिश्तों से ऐसी बातें सीखते थे कि जो नुकसान देवे उनको नुकसान देवे, लोगों को नुकसान देवे, वला यनफाउहुम, और उनको और लोगों को फ़ायदा न दे, नफ़ा न दे, ऐसी चीज़ों को वो सीखते थे। वलकद अलिमु लमन इश्तराहु मा लहु फिल आखिरत मिन खलाक, हालांकि वो लोग जान चुके थे कि
जो कुछ भी वो लोग खरीद रहे हैं यानी जादू के जरिया से जो कुछ भी दुनिया हासिल कर रहे हैं, मा लहु फिल आखिरत मिन खलाक, उनके लिए आखिरत के अंदर में कोई हिस्सा नहीं है। वला बिसमा शरव बिही अनफुसहुम, और ये लोग जादू सीख कर के जो कुछ भी अपने आप के लिए खरीदते थे वो बहुत बुरी चीज खरीदते थे। लौ कानु यालमून, अगर ये लोग जानते। मुफ्ती सभी सब पाकिस्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि इन आयतों के अंदर में जिस जादू का जिक्र किया गया, कौन सा जादू है? ये सिहर एतिकादी सिहर है। आदमी का अकीदा और एतिकाद ये हो जावे कि यही नफ़ा देने वाला है, यही नुकसान देने वाला है, तो ये एतिकादी सिहर की वजह से आदमी काफिर हो जाता है। और अगर उसके एतिकाद के अंदर में ये बात नहीं है, उसका यकीन और एतिकाद अल्लाह की ज़ात के ऊपर में है, लेकिन जादू के अंदर में अगर वो ऐसे कलिमात बोलता है और इस्तेमाल करता है कि जिसकी वजह से कुफ्र हो जाता है या जिसकी वजह से शिर्क हो जाता है, तो ऐसा जादू करने की वजह से भी आदमी काफिर हो जाता है या तो आदमी मुशरिक हो जाता है। उलमाए किराम ने यहाँ तक लिखा हुआ है कि अगर कोई आदमी जादू सीखता है, इसलिए सीखता है कि मुसलमानों को जादूगरों के जादू से और उनके सिहर से हिफाजत करें और उनका दफिया करें, तो उसके अंदर में उलमाए किराम की दो जमातें हो गई। एक जमात तो ये कहती है कि मुसलमानों से जादू को दूर करने और नुकसान को दूर करने के लिए भी जादू सीखना जायज़ नहीं है, जायज़ ही नहीं है जादू सीखना, जबकि दूसरे उलमा ये कहते हैं कि अगर उसकी नीयत साफ है, अकीदा उसका सही है, कुफ्र नहीं करता, शिर्क नहीं करता और कुफ्र और शिर्क के कलिमात अपनी जबान से बोलता नहीं है, इसके अलावा दूसरी चीज़ जो है अगर वो करता है जिससे मुसलमानों को जादू से और जादूगरों से बचाता है और इसके लिए जो सीखता है, तो ये इस तौर पर सीखना उसके लिए जायज है। अगर कोई आदमी सिहर का जानने वाला या जादू का जानने वाला ये अगर सजदा करने के लिए कहे, यानी किसी बुत के सामने सजदा करने के लिए कहे, या फलाना बुत है और उसके ऊपर में तुम बकरा चढ़ाओ, ये चढ़ाओ, वो करो, या फलानी माता को या फलानी जो भी देवी देवता है उनको तुम नमन करो, नमस्कार करो, सर झुकाओ, तो ये शिर्क है और ये कुफ्र है और ये जायज़ नहीं है। बहुत कम शक्लों के अंदर में कि जिसके अंदर में कुफ्रिया कलिमात वगैरह न हो, तो ऐसा दफिये के तौर पर सीखना ये जायज़ है। सिहर का माना है, सिहर का माना हुआ है छुपी हुई चीज़। हम सेहरी का खाना खाते हैं, सेहरी खाते हैं, आता नहीं, ये बोर्ड पर भी लिखा हुआ है सिहर, यानी सेहरी का वक्त। सेहरी, सेहरी को सेहरी इसीलिए कहते हैं कि ये ऐसे वक्त के अंदर में यानी अंधेरे के अंदर में खाई जाती है कि अगर कोई रोशनी वगैरह ना हो तो पता नहीं चलता, ये सेहरी अंधेरे अंधेरे वक्त को भी कहते हैं। और सेहर जो है छुपी हुई चीज़ को कहते हैं। शरीयत के अंदर में सिहर किसको कहते हैं? कुरान और हदीस की रोशनी के अंदर में शयातीन के जरिए से या जिन्नातों के जरिया से कुछ काम लिए जाते हैं, वजीफे पढ़कर शैतानों को ताबे किया जाता है या जिन्नातों को ताबे किया जाता है और फिर उनकी मदद से काम लिया जाता है, इसको कहते हैं सिहर। ये सिहर जो है ये नाजायज है और ये हराम है, जिसका तस्करा यहाँ पर आए। अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाह अलैह ने दफ़े सिहर के लिए बहुत सी चीज़ें भी लिखी हुई है और वजीफे भी लिखे हुए हैं, तो जायज़ दर्जे के अंदर में उसको इस्तेमाल करने में कोई हरज की बात नहीं है। तो यहाँ पर अगर एतिकाद उसका सही नहीं है तो ऐसा जादू सीखना ये जायज़ नहीं है। इस पर और भी बहुत सी चीज़ें लिखी हुई है। अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर इब्ने कसीर के अंदर में लिखा है कि हर वो चीज़ कि जिसका सबब मालूम न हो और आदमी किसी के सामने उसको जाहिर करे, इसको जादू कहते हैं।
सिहर कहते हैं, यानी असबाब उसके मालूम नहीं है, लोगों के सामने उसका असबाब पोशीदा है, लोग नहीं समझ सकते, लोगों की नजर वहां तक नहीं पहुंच सकती, इसको भी लोग जादू कहते हैं। मिसाल के तौर पर ये सब्बा जिसको फटकड़ी कहते हैं, फटकड़ी आते हैं सफेद, एक प्याली के अंदर में आधी प्याली पानी लो, उसके अंदर में एक टुकड़ा फटकड़ी का डाल दो उसके अंदर में, तो फटकड़ी पिघल जाएगी, और पिघल जाएगी पानी के अंदर में तो सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा कि इस पानी के अंदर में फटकड़ी पिघली हुई है, नहीं पता चलेगा। पिघल जाने के बाद किसी सफेद कागज के ऊपर में दिया स्लाई से या किसी लकड़ी वगैरह से कुछ भी लिखो, आप जो कुछ भी लिखना है पानी से लिखो, जो लिखना है पानी से लिखो, लिखने के बाद में उसको सूख जाने दो। अब ये जब सूख जाएगा तो सादा कागज नजर आएगा, कोई भी देखने वाला देखेगा तो ये समझेगा कि इसके ऊपर में कुछ भी लिखा हुआ नहीं। ये आमतौर पर जो ऐसे डाल देते हैं घर के अंदर में, डाल दिया कहीं कबाट पर डाल दिया, कहलाओ तो वो कागज पड़ा हुआ जरा ले ले, तो वो तो पहले से लिखा हुआ होता है। अब ये लोग आते हैं तो फिर वो कागज देते हैं, कहा इसको आग के ऊपर में गर्म करो। अभी आग पर गर्म करेंगे तो वो जो पानी से जो लिखा हुआ था वो काले हरूप के अंदर में नजर आएगा, और ऐसा भी नहीं कि दो पाँच मिनट तक दिखाई दे और फिर बंद हो जाए, नहीं, हमेशा तक, जब तक आप उसको फाड़ करके फेंकोगे नहीं वहाँ तक वो लिखा हुआ नजर आता है। तो इसको भी सिहर कहते हैं। सिहर कैसे हो गया? इस पर जो फटकड़ी के पानी से लिखा गया लोगों को मालूम नहीं था, अब इससे भी जादू करते हैं। चूना आता है, चूना, चूना, चूना के ऊपर में परगोलेक्स की गोलियां जो है इसको अगर अंगूठे में मसल कर चूने के ऊपर में लगाएंगे तो चूना लाल हो जाएगा। अब किसी के पास में भी चूना मंगवाएंगे घर से कि जा चूना लेकर के आ, और ये गोलियां उसके जेब के अंदर में होती है, तस्बीह पढ़ने के बहाने वो गोलियों के ऊपर में हाथ मसल कर फिर चूने के ऊपर में अंगूठा रख करके दम करेंगे तो चूना लाल हो जाएगा, तो जादू ये है। कपास के जो बी ये पत्ते आते हैं, कपास के पत्ते, कपास के पत्तों को चाकू से काटो, हरे हो जावे चाकू, और उसको फिर सूखा करके रख दो। उस चाकू से अगर लीमू को काटेंगे तो लीमू का जो रस है वो लाल हो जाता है। ये कहते हैं कि देखो ये जादू किया हुआ था और ये खून की शक्ल के अंदर में लीमू का अंदर जो है वो खून आ गया, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये सब सौबीदे कहलाते हैं। सौबीदे अगर चाहिए कुफ्र और शिर्क तक पहुंचाने वाली चीज नहीं है, लेकिन लोगों को धोखा देना ये दुरुस्त नहीं है, सही नहीं है। और बहुत से लोग हाथ चालक भी ऐसी ही करते हैं कि सामने वाले को धोखे में डाल देते हैं। बहर के फउल की असहरत सुज्जदन कालू आमन्ना बि रब्बी हारून व मूसा, सजदे के अंदर में गिर गए जादूगर, कहने लगे कि हम तो ईमान लाए हारून के रब पर और मूसा के रब पर। काला फिरौन ने कहा आमन तुम लहू कबलन आदन लकुम, तुम ईमान ले आए उसके ऊपर में, अभी तो मैंने तुमको इजाजत भी नहीं दी, मैं इजाजत देने वाला था नहीं, बहुत जल्दी कर डाली तुमने तो। इन्नहु लकबीरुकुम, बेशक वो तो तुम्हारा बड़ा है, ऐसा लगता है कि तुम्हारा बड़ा है। अल्लदी अल्लमकुमुस सिहर, जिसने तुमको जादू सिखला रखा है, यानी अब पता चला कि ये तुम्हारा उस्ताद था और तुम उसके सब शागिर्द थे और मेरे सामने आकर के दाव किया था कि तुम अपने उस्ताद और शागिर्द मिलकर मेरी हुकूमत के ऊपर मैं कब्जा कर लो। फल उकत्यअन्न अयदियकुम व अर्जुलकुम मिन खिलाफी वला उसल्लिबन्नकुम फी जुज़ुइन नखली वला तअलमुन्ना अय्युना अशद्दु अज़ाबन व अब्का। अब ये धमकी आई फिरौन की तरफ से, जादूगरों को बुलाया गया था मूसा अलैहिस्सलाम को हराने के लिए, मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला करने के लिए, और सबसे पहले ईमान लाया तो कौन लाया?
जादूगर ही ईमान ले आए, इसलिए कि जादूगरों के सामने हकीकत जाहिर हो गई कि ये जो मूसा पेश कर रहा है ये जादू नहीं है। दुनिया के अंदर में जैसे कि कल बताया था, बढ़ से बढ़ चढ़ करके बड़ा से बड़ा जितना भी जादू था उसके जानने वाले फिरौन ने जमा कर दिए थे, इससे बढ़ करके कोई जादू जानने वाला था ही नहीं। लेकिन देखा गया तो ऊपर की चीज है, इसलिए सबसे पहले वही मुसलमान हुए। قال آمن تم لہو تم اس کے اوپر میں ایمان لے آئے قبلا آذن لکم تم کو اجازت دینے سے پہلے انہو لکبیرکم بے شک وہ یعنی موسیٰ یہ تمہارا بڑا آدمی ہے الذی علمکم السحر جس نے تم کو جادو سکھلایا اب دھمکی دے رہا ہے فرعون فلو قطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف میں तुम्हारे हाथ और तुम्हारे पांव उल्टे उल्टे तौर पर काटूंगा फलो कत्याना आईदिया को सो मैं जरूर बेजरूर काटूंगा तुम्हारे हाथों को वो अर्जुला को और काटूंगा तुम्हारे पांवों को मिन खिलाफिन उल्टा। उलमाए किराम ने लिखा कि दाहना हाथ और बायां पांव, दाहना हाथ काटे और बायां पांव काटे या बाया हाथ काटे और दाहना पांव काटे, ये उल्टा। अभी एक बात इसके अंदर में ये है कि ऐसा उल्टा काटने से आदमी की सारी ताकत खत्म हो जाती है। कैसे? अब बारिश के मौसम के अंदर में अगर कीचड़ वगैरह है, अब मान लो कि हमारा बाया पांव फिसल गया, इधर बाया पांव फिसल गया तो हम क्या करते हैं? दाहना हाथ उठाते हैं। अब देखना, जब बाएं तरफ फिसलते हैं तो दाहना हाथ उठाते हैं, कभी दाहना बायां पांव फिसलता है तो दाहना हाथ उठाते हैं, और अगर दाना दायां पांव फिसलता है तो बायां हाथ उठाता है, यानी बैलेंस करने के लिए। तो उलमाए किराम ने लिखा है कि इसमें बैलेंस है, इसके अंदर में बाएं पांव के अंदर में और दाहने हाथ के अंदर में, या दाहने पांव के अंदर में और बाएं हाथ के अंदर में बैलेंस है। तो फिरौन ने कहा कि ऐसी सजा दूंगा कि तुम्हारे चलने का बैलेंस ही खत्म हो जाएगा। फलौ कत्याना अयदियकुम व अर्जुलकुम मिन खिलाफिन एक वला उसल्लिबन्नकुम फी जुजुइन नखली, एक तो हाथ प्यार पांव उल्टा काटूंगा और उसके बाद में खजूर के तने के ऊपर में तुमको लटका दूंगा। पांव काटा, हाथ काटा, अब किसी काम के रहे नहीं, और उसके बाद में खजूर की तने के ऊपर मैं दरख्त के ऊपर मैं लटका दूंगा और जीता जीता लटकाऊंगा, जिंदा होने की हालत के अंदर मैं लटकाऊंगा, ना कोई खाना मिलेगा ना कोई पीना मिलेगा, और भूख और प्यास के मारे उसी खजूर के तने के ऊपर में तुम मर जाओगे। वला उसल्लिबन्नकुम फी जुजुइन नखली, और अलबत्ता हम तुमको सूली पर चढ़ाएंगे खजूर के तने पर। अच्छा, एक बात इल्मी बात है, इल्मी बात है, वला उसल्लिबन्नकुम फी जुजुइन नखली, मैं तुम तमाम को जरूर बेजरूर सूली पे चढ़ाऊंगा फी जुजुइन नखली खजूर के तने में, खजूर के तने में, खजूर के दरख्त में। ये कुरान का तर्जुमा है, ये फी है नहीं, फी फी जुजु इन नकली खजूर के तने में सूली पे चढ़ाएगा तो कहाँ चढ़ाएगा? दरख्त के ऊपर में चढ़ाएगा नहीं, एक तरफ का पांव काटेगा, एक तरफ का हाथ काटेगा, और उसके बाद में दरख्त के ऊपर में लटकाएगा तो कहाँ लटकाएगा? दरख्त में लटकाएगा कि दरख्त पर लटकाएगा? दरख्त के ऊपर में लटकाएगा। तो यहाँ पर आला जुजु इन नकली कहना चाहिए था, वला उसल्लिबन्नकुम आला जुजु इन नकली यूं कहना चाहिए था अल्लाह तबारक व ताला को कि मैं तुमको खजूर के तने पर लटका दूंगा, ये कहना चाहिए था, ये नहीं कहा। वला उसल्लिबन्नकुम फी जुजु इन नकली कहा कि मैं तुमको सूली पे चढ़ाऊंगा खजूर के तने में, यानी यूं समझो कि तुम्हारी पांव और हाथ काट करके ऐसी हालत बना दूंगा कि ये जो खजूर का तना है ये तुम्हारे बदन के अंदर में घुस जाएगा। यूं समझा जाएगा कि गोया तुम नहीं हो, तुम्हारे बदन के अंदर में खजूर का तना घुसा हुआ है, ऐसी मैं सजा दूंगा। वला तअलमुन्ना अय्युना अशद्दु अज़ाबन व अबका, अभी फिरौन की धमकी चल रही है,
उल्टे हाथ पांव काटने के लिए कहा, सोली पे चढ़ा देने के लिए कहा, तीसरी धमकी वाला तअलमुन्ना, और अलबत्ता तुम जरूर बेजरूर जानोगे उस वक्त में जब सूली पे चढ़ोगे, हाथ पांव काटा जाएगा तब पता चलेगा, अय्युना असद्दु अजाबन व अबका, कि हम में कौन सख्त है अजाब के अतिबार से और बाकी रहने के अतिबार से। ये फिरौन जो है जादूगरों को यूं कह रहा है कि बाद में पता चलेगा कि मूसा के रब का आदाब ये सख्त है या मेरा आदाब ये सख्त है। वलतअलमुन्ना, जरूर भी जरूर तुमको मालूम पड़ेगा, अय्युना अशद्दु आदाबन, मैं और मूसा का रब इन दोनों के अंदर में सख्ती के अतिबार से किसका आदाब सख्त है बाद में तुमको पता चलेगा। वह अब का और कौन बाकी रहने वाला है, मैं या मूसा का रब, इन दोनों में कौन ज्यादा बाकी रहने वाला है, हमेशा बाकी रहने वाला है, तो बाद में पता चलेगा। ये फिरौन की तरफ से धमकियां हो गई। फलौ कत्तअन्ना अयदियकुम, मैं तुम्हारे हाथों को काट डालूंगा, व अर्जुलकुम तुम्हारे पांवों को काटूंगा, मिन खिलाफिन उल्टी जानिब से, वलउसल्लिबन्नकुम फी जुज़ुइन नखली, और मैं तुमको खजूर के दरख्त पर सूली के ऊपर में लटकाऊंगा, वलतअलमुन्ना उस वक्त में तुमको जरूर पता चल जाएगा, अय्युना अशद्दु अज़ाबन व अबका, के कौन है सख्त अजाब के अतिबार से और बाकी रहने के अतिबार से। कालू, जो जादूगर थे जो मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए थे, इन्होंने कहा कि लन नुसिरका आला मा जाअना मिनल बय्यिनात वल्लज़ी फतरना फक्ज़ी मा अंतकाद इन्नमा तक्ज़ी हाज़िहिल हयातद दुनिया इन्ना आमन्ना बिरब्बिना लियगफिर लना खतायाना वमा अक्रहतना अलैहि मिनस सिह्र वल्लाहु खैरुन व अबका इन्नहु मन याती रब्बहु मुजरिमन। ये पूरी ये रुकू जो खत्म होता है वहां तक ये जादूगरों की बात है जो मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए थे। क्या कहा जादूगरों ने? कालू, जादूगर कहने लगे, लन नुसिरका अला मा जाअना मिनल बय्यिनात। इसका तर्जुमा समझने से पहले यूं समझे कि मूसा अलैहिस्सलाम के साथ में मुकाबला हुआ और अल्लाह तबारक व ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को दो मुआजिज़े दे करके भेजा था, एक तो लाठी का मुआजिज़ा सांप बन जावे और दूसरा मुआजिज़ा हाथ बगल के अंदर में डाले तो चमकता हुआ हाथ बन जाए। ये दो मुआजिज़े पहले से दिए थे। तीसरा मुआजिज़ा ये हुआ कि जब इन्होंने अपनी लाठियां और रस्सियां मैदान के अंदर में फेंकी और मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी फेंकी तो लाठी अजदहा तो बन जाती थी लेकिन अब निगलना शुरू कर दिया, ये तीसरा मुआजिज़ा इन्होंने देखा। तो ये जादूगर कहने लगे कि जब हमारे पास में एक रोशन बात आ गई और एक मौजिजा की शक्ल के अंदर एक बात आ गई, वाजह तौर पर आ गई, तो हम किसी की बात को अब मानने वाले नहीं हैं। अब ऐसा नहीं है कि हम ये मौजिजा के साथ में ये जो नबुवत और रिसालत की बात मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ से हमारे सामने पेश की गई उसको हम छोड़ दें और तुझको माने, तरजीह दें। तरजीह देने का मतलब क्या है? कुरान के अंदर में है नहीं, सहाबे किराम की सिफत में ये फजाइल आमाल के अंदर में भी आता है, वयुसिरून अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा। लड़ाई के अंदर में आवाज आई, पानी की आवाज आई, भाई पानी पानी, तो सहाबी रसूल हैं वो पानी लेकर के उधर जा रहे हैं, इतने में दूसरी तरफ से आवाज आई तो कहा कि जाओ पहले उनको पिला दो, फिर दूसरी तरफ जब गए तो तीसरी तरफ से आवाज़ आई पानी पानी की, तो दूसरे आदमी ने कहा कि नहीं वहाँ पानी पिला दो, तो वहाँ गए तो उनका इंतकाल हो गया, फिर वहाँ वापस आए तो इनका इंतकाल हो गया, यहाँ पर वापस आए तो इनका इंतकाल हो गया। इस पर अल्लाह तबारक व ताला ने आयत नाजिल फरमाई, वयुसिरूना अला अनफुसिहिम, अपनी ज़ात पर दूसरों को तरजीह देते हैं, वलौ काना बिहिम खसास, अगरचे वो तंगी में हो, प्यास की और भूख की हालत के अंदर में हो, इसको कहते हैं तरजीह। अभी एक और चीज से समझें, कूफा आबाद हुआ और कूफा वाले हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के पास में आए और कहा कि अब कूफा आबाद हो गया है, पढ़ाने वाला चाहिए,
तो कहा कि ठीक है ले जाओ किसी को भी। तो कहा कि नहीं अब्दुल्लाह इब्ने मसूद चाहिए, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह वाला, ये उलमा सहाबा में से हैं, बड़े सहाबी हैं। कहा कि वो चाहिए, तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि भाई बहुत से हैं तुम्हारे यहाँ पढ़ाने के लिए, बहुत से दूसरे लोग हैं, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद को मेरी ज़रूरत है, मुझे ज़रूरत है अब्दुल्लाह इब्ने मसूद की, और मैं अब्दुल्लाह इब्ने मसूद की इल्म से मैं बेनियाज नहीं हूँ, मुझे ज़रूरत पड़ती रहती है, और तुम तो कहते हो कि अब्दुल्लाह इब्ने मसूद को भेज दो। तो कहा कि नहीं अब्दुल्लाह इब्ने मसूद चाहिए। इसरार किया कूफा वालों ने, कहा कि नहीं उनके अलावा कोई और नहीं चाहिए। तो हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला ने फरमाया कि मैं अब्दुल्लाह इब्ने मसूद को देता हूँ और मैं तुमको तरजीह देता हूँ। ज़रूरत तो है मेरी और मुझे काम है अब्दुल्लाह इब्ने मसूद का, लेकिन मैं तुमको तरजीह देता हूँ, यानी तुम ले जाओ जाओ, ये है तरजीह का मतलब। وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ। तो जादूगर लोग जो मुसलमान हुए थे, ईमान लाए थे, जब फिरौन ने उनको धमकाया तो ये कहने लगे कि तुम ये समझते हो कि ये खुल्लम खुल्ला जो मौजिज़ात हमने देखे और नबी और रसूल की चीज़ें जो हमने देखी उनको हम छोड़ दें और तुझको पकड़ें, तुझको तरजीह दें, नहीं हो सकता। लन नुसिरका, हम तुझको तरजीह नहीं देंगे। अला मा जाअना मिनल बय्यिनात, उन चीज़ों के खिलाफ के जो वाज़ेह और रोशन और जाहिर निशानियाँ हमारे पास में आ गई, उसके खिलाफ हम तेरी बात नहीं मान सकते। वल्लदी फतरना, और वो ज़ात के जिसने हमको पैदा किया उसकी तरफ से निशानी आ गई, हम तुझको तरजीह नहीं दे सकते, तेरी बात को नहीं मान सकते। अब तो जो धमकी दे रहा है कि हाथ और काट दूंगा, पाँव काट दूंगा, न सूली पे चढ़ाऊंगा, न सख्त से सख्त आजाब दूंगा, फ़क़्ज़ी मा अंतकाल, फ़क़्ज़ी मा अंतकाल, फैसला कर जो कुछ भी तुझे फैसला करना है। कदा, ये काजी की कोर्ट के अंदर में जब मुकदमा दायर होता है तो दावा करने वाला दावा करता है, फिर दलील पेश करता है, फिर गवाह पेश करता है, जिसके खिलाफ के अंदर में मुकदमा दायर किया गया है वो अपनी तरफ से बातें कहते हैं, उसके बाद में काजी फैसला करता है और काजी का फैसला अटल होता है, दूसरा काजी इस काजी के फैसले को रद्द कर सकता नहीं है। तो फ़क़्ज़ी मा अंतकाल, ये जादूगर जो ईमान लाए थे उन्होंने फिरौन से कहा कि फ़क़्ज़ी तुम फैसला करो, मानता का तू जो भी फैसला करना तू फैसला कर, हम तो ईमान से हटने वाले नहीं हैं। फिर उन ईमान लाने वाले जादूगरों ने कहा कि तेरी चलती है तो कहाँ तक चलती है, इस दुनियावी जिंदगी में तेरी चलती है, आखिरत के ऊपर, आखिरत में तो तेरी चलने वाली है नहीं, अगर तू हमको सजा देगा तो दुनियावी सजा देगा, ज्यादा से ज्यादा अगर भारी सजा देगा तो हम मर जाएंगे, मर जाएंगे तो हमारी तकलीफ खत्म हो जाएगी। इन्नमा तक़्ज़ी हाज़िहिल हयातद दुनिया, तू खत्म करेगा इस दुनियावी जिंदगी के अंदर में, या इस दुनियावी जिंदगी के अंदर ही में तू फैसला करेगा, इससे ज्यादा तेरी चलने वाली तो है नहीं, कर जो कुछ भी करना है कर ले, और सुन ले इन्ना आमन्ना बिरब्बिना, फिर से कहते हैं इन्ना आमन्ना बिरब्बिना, हम तो हमारे परवरदिगार पर ईमान लाए। देखिए पहले जब कहा था, पहले ये कहा था कि आमन्ना बिरब्बी हारून व मूसा, जब मुकाबला हो रहा था नहीं तो वहाँ पर ये फिरौन को बतलाना था कि अगर यूं कह देते कि आमन्ना बी रब्बी ना तो फिरौन खुश हो जाता कि मैं रब हूं ने ये मुझ पर तो ईमान लाए, आमन्ना बी रब्बिल आलमीन कहते तो भी फिरौन खुश हो जाता कि देखो ये सब रब्बुल आलमीन पर ईमान ले और मैं रब्बुल आलमीन हूं, ये कहते तो वहां सराहत के साथ में कह दिया आमन्ना बी रब्बी हारून, तुझ पर नहीं हम ईमान लाए हारून के रब पर और मूसा के रब पर, ये कहा। अब यहाँ पर जब बात वाजे हो गई, धमकी पूरी हो गई और धमकी सुनकर के उन्होंने कहा कि तेरी धमकी से हम डरने वाले नहीं है, जो कुछ फैसला करने कर डाल, इन्ना आमन्ना बी रब्बिना, हम तो हमारे रब पर ईमान ला चुके हैं। क्यों लाए ईमान? लियग़फिर लना खताया, ताकि हमारी खताएं जो आज तक कुफ्र की हालत में और शिर्क की हालत के अंदर में हमसे होती रही, या हमारी खताओं को अल्लाह ताला माफ़ कर दे। और एक गुनाह हमने और भी किया और वो गुनाह तेरी वजह से हुआ,
कौन सा गुनाह हुआ? ये जादू जादूगर जो आए थे मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में आए थे, तो किसके कहने की वजह से आए? फिरौन के बुलाने की वजह से आए। कहा कि ये जो गुनाह हुआ वो तेरी वजह से हुआ। वमा अकरहतना अलैही, और वो गुनाह हमारा माफ हो जावे जिस पर तूने हमको मजबूर किया। किस पर मजबूर किया? मिनस शहरी, ये मिन जो आया ना मिन, ये बयान करने के लिए आता है। वमा अकरहतना अलैही, ये जादूगर ईमान लाने वाले फिरौन से कहते हैं कि दूसरा गुनाह ये हुआ कि मा अकरहतना अलैही, जिस बात पर तूने हमको मजबूर किया। अब उसकी कोई वजाहत नहीं है किस चीज़ के ऊपर में मजबूर किया, तो अल्लाह ताला आगे बयान फरमाते हैं। ये मिन जो आया, इस मिन को बयानिया कहते हैं, बयान करने के लिए। क्या किस चीज़ पर मजबूर किया? मिनस शहरी, सिहर के ऊपर में, जादू के ऊपर में। इस पर उलमाए किराम ये लिखा है कि जादूगरों को बुलाया गया मिस्र में से और दुनिया भर से जादूगरों को बुलाया गया, और जादूगर जब आए फिरौन के दरबार के अंदर में तो उन्होंने तो शर्त रखी थी कि बोलो अगर हम जीत गए और हम गालिब हो गए तो हमारा इनाम क्या रहेगा, हमारी मजदूरी क्या होगी। तो फिरौन ने ये कह दिया था कि तुम हमारे मुकर्रब बन जाओगे, तुम वजीर बन जाओगे, हमारे दरबारी बन जाओगे, बस फिर क्या चाहिए, जो कुछ तुमको चाहिए उससे मिल जाएगा। ये बात तो ये हुई थी, कहाँ मजबूर किया था फिरौन ने। इस पर उलमाए किराम ने लिखा है कि पहले तो जादूगर आए थे ये समझ कर के कोई जादूगर है और उस जादूगर का मुकाबला करना है। अब जब यहाँ पर आ गए तो फिरौन के साथ में बात पक्की हो गई, एग्रीमेंट हो गया कि अगर जीत जाएंगे तो क्या मिलेगा। तो फिरौन ने वादा कर दिया कि तुम हमारे दरबारी बन जाओगे। उसके बाद में जब मूसा अलैहिस्सलाम से बातचीत हुई और मूसा अलैहिस्सलाम से आपस के अंदर में जब गुप्तगू हुई, तो ये जो जादूगर थे उन्होंने सोचा और समझा कि ये कोई जादूगर नहीं है, और आपस के अंदर में उन्होंने ये मुतय्यन किया कि इसका मुकाबला करना नहीं चाहिए, इसका मुकाबला नहीं कर। फिर फिरौन ने जो उनको मजबूर किया कि भाई तुमको लाया क्यों, तुमको क्यों लाया गया, आप इनका मुकाबला करने के लिए तो लाया गया। तो फिरौन ने फिर मजबूर किया था, इसका तज़किरा इन जादूगरों ने यहाँ पर फरमाया। वमा अकरहतना अलैहि मिनस शहरी वल्लाहु खैरुन व अबका। अब जो फिरौन ने धमकी दी थी नी आखिर के अंदर में, वला तअलमुन अय्युना अशद्दु अज़ाबन व अबका, कि अनकरीब तुम और जरूर बेजरूर तुम जान लोगे, अय्युना अशद्दु अज़ाबन, कि हम में से कौन सख्त है अजाब देने के अतबार से और बाकी रहने के अतबार से, मैं या मूसा का रब कौन है। ये कहा था अय्युना अशद्दु अज़ाबन व अबका। इसके जवाब के अंदर में ये ईमान लाने वाले जादूगरों ने कहा कि वल्लाहु खैरुन व अबका, तो ये कहता है नहीं कि अदाब देने के अतबार से कौन सख्त है और बाकी रहने के अतबार से हमेशा बाकी रहने वाला कौन है। तो सुन, वल्लाहु खैरुन, अल्लाह बेहतर है, वो अबका, और अल्लाह हमेशा बाकी रहने वाला है। फिर ये जादूगरों ने एक जनरल बात बताई, उमूमी बात बताई, सिर्फ फिरौन के लिए नहीं सब लोगों के लिए एक आम बात बताई कि सुनो, इन्नहु मन याति रब्बहु मुजरिमन। इन्नहु दरअसल बात यह है कि मन याति रब्बहु मुजरिमन, जो भी अपने परवरदिगार के पास में आएगा गुनहगार बन करके आएगा, मुजरिमन यानी गुनहगार। मन याति रब्बहु, रब यानी पालने वाला, रब्बहु अपने रब के पास, मन याति जो भी आएगा रब्बहु अपने परवरदिगार के पास, मुजरिमन गुनहगार बन करके आएगा, तो फैन लहू जहन्नम, तो उसके लिए जहन्नम है। ला यमूतु फीहा वला यहया, न उसके अंदर में वो मरेगा और न उसके अंदर में वो जिएगा। वमन यातिही मुमिनन, और जो अपने परवरदिगार के पास में आएगा ईमान वाला होने की हालत में आएगा, मोमिन होने की हालत के अंदर में आएगा, कद अमिल अस्सालिहात, कि जिसने अच्छे और नेक अमल कर रखे हैं, फउलाइका लहुमुद दरजातुल उला, तो ये ऐसे लोग हैं कि उनके लिए अल्लाह ताला के यहाँ बुलंद दरजात है।
तो दो किस्में कर दी, ईमान वालों की और कुफर वालों की, या मोमिन की और मुजरिम की। इन्नहु मन याती रब्बहु मुजरिमन, गोया ये फिरौन के जो जादूगर थे जो ईमान ले आए थे, अब समझा रहे हैं फिरौन को कि अगर तू भी नाफरमानी के साथ में जाएगा तो तेरा ठिकाना भी जहन्नम। उसको यूं नहीं कहा कि तू जाएगा और तेरा ठिकाना जहन्नम, ऐसा नहीं कहा। कोई भी एक जनरल बात बता दी कि इन्नहु मन याती रब्बहु मुजरिमन, जो भी अपने रब के पास में गुनहगार बन करके जाएगा, फइन्न लहु जहन्नम, तो उसके लिए जहन्नम है। ला यमूतु फीहा, न उसके अंदर में वो मरेगा, वला यहया, और न उसके अंदर में वो जिएगा। यानी अभी थोड़े दिन पहले बताया था कि जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, तो मौत को दुम्बा की शक्ल के अंदर में लाया जाएगा और उसको ज़बह कर दिया जाएगा। जन्नती खुश हो जाएंगे और जहन्नमी जो है हमेशा के लिए गमगीन हो जाएंगे कि अब तो हमारी भी मौत आने वाली नहीं है। इसके बाद भी जहन्नम का अज़ाब देख करके और सह करके जब परेशान और कंटाल जाएंगे तो दारोगे जहन्नम से जहन्नमी लोग अर्ज करेंगे कि अपने अपने परवरदिगार से कहो ने, अपने रब से कहो ने कि हमारी ज़िंदगी को ख़त्म कर दे, ज़िंदगी को ख़त्म कर दे, यानी मौत आ जाए। तो कई सालों तक उसकी आवाज़ सुनाई नहीं जाएगी, नहीं फरिश्ता नहीं सुनेगा। कई हज़ार साल के बाद में कहेंगे चुप रहो, 100 चुप रहो, वाला तो कल्लेमून बात मत करो, बस पड़े रहो। ये है तो उसमें मौत भी नहीं आएगी जहन्नम के अंदर में, वाला यमूतु फीहा, मौत भी नहीं आएगी, वाला यहया, और इस तौर पर जिंदा रहना ये कोई जिंदगी थोड़ी है, ये जिंदगी भी नहीं है। तो इन्नहु मन याती रब्बहु मुजरिमन फइन्न लहु जहन्नम ला यमूतु फीहा वला यहया। इसके मुकाबले के अंदर में कुरान जहाँ कहीं भी ईमान वालों का तस्किरा करेगा तो बेईमानों काफिरों मुशरिकों का भी तस्किरा करता है, अच्छे लोगों का तस्किरा करेगा तो बोरों का भी करता है, जहन्नम का तस्किरा करेगा तो जन्नत का भी तस्किरा करेगा। यहाँ गुनहगार का तस्किरा हुआ, जहन्नम का तस्किरा हुआ, तो फिर ईमान वालों का तस्किरा। वमन यातीहि मोमिनन, अल्लाह के दरबार के अंदर में जो हाजिर होगा मोमिन होने की हालत के अंदर में, कद अमिला सालिहात, के जिसने अच्छे आमाल कर रखे हैं, फउलाइक लहुमुद दरजातुल उला, तो उनके लिए बुलंद दरजात होंगे। जन्नत अदन तजरी मिन तहतिहल अनहारु, जन्नत अदन हमेशा बाकी रहने वाले बागात, जन्नत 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 यानी बागात बाग, और अदन यानी हमेशा रहने वाले बागात, तजरी मिन तहतिहा अल अनहारु, ऐसे बागात के जिनके नीचे से नहरें बहती होगी। इस पर उलमाए किराम ने दो बातें लिखी है, एक तो ये कि किसी आदमी का मकान नदी और नहर के किनारे पर है, नहर और नदी के किनारे पर है, उतरता है और सीधा उसके सामने नदी है, तो यूं कहते हैं कि हमारा मकान नदी के किनारे पर है, और हमारे मकान के नीचे से नहर बहती है, उसके मकान के नीचे से नहीं बहती, सामने से बहती है, इसको भी कहते हैं। और दूसरा मतलब तो जन्नत के अंदर में ये मतलब हुआ कि ऐसे बागात होंगे कि जिनके पास से नहरें बहती होगी, पास से। और दूसरा मतलब ये हुआ जन्नत आदनी तजरी मिन तहतिहा अल अनहारु, ऐसे ऊपर में बागात हैं, बाग है, और नीचे नहर बहती है। जैसे यूं समझें कि किसी का मकान हो और किसी की बिल्डिंग हो, कहाँ पर हो, समंदर के बीच के अंदर में हो, चारों तरफ पानी पानी है, नीचे से भी पानी बहता है, या दुनिया के अंदर में तो मुमकिन नहीं है, तो इमारत रहेगी कैसे अगर पूरा पानी बहता है, तो कैसे अल्लाह ताला जन्नत के अंदर में ऐसी नेमतें पैदा फरमाएगा कि जिसको न हमने देखा और न सुना और न हमारे दिल के अंदर में उसका खतरा गुजरा। जन्नतिन जन्नत अदनिन तजरी मिन तहतिहा अल अनहारु खालिदीन फीहा, उस बागात के उन बागात के अंदर में ये लोग हमेशा रहेंगे। वदालिका जजाउ मन तजक्का,
और ये बदला है उस आदमी का कि जिसने अपने दिल को साफ किया, सुथरा किया। इसीलिए मन याती ही मोमिनन के अंदर में बाज उलमा किराम ने ये फरमाया है कि जो ईमान की हालत के अंदर में आएगा, तो ईमान तो दिल के अंदर में होता है और दिल के अंदर में किसी किस्म का अखलाकी रदीला नहीं होगा, तकब्बुर नहीं, कीना नहीं, कपट नहीं, हसद नहीं, बुग्ज नहीं, अदावत नहीं, शोह नहीं, बुखल नहीं, जितने में बुरे उयूब हैं ये बुरे उयूब उसके दिल के अंदर में नहीं होगा। तो ऐसे दिल को सलीम कहा जाता है, अल-कल्बुस-सलीम, अल-कल्बुस-सलीम। यौम ला यन्फाउ मालुन वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम। जिस दिन न तो माल नफा देगा और न बेटे नफा देंगे, बल्कि नफा देगा तो वो दिल नफा देगा जो इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, अल्लाह के पास में जो कल्बे सलीम लेकर के आएगा, यानी दिल के अंदर में किसी भी किस्म का कोई अखलाक रदीला नहीं होगा। और अखलाक हमीदा से दिल अगर मुजयन होगा तो अल्लाह तबारक व ताला उसको ये बदला देंगे। वज़ालिका जज़ाउ मन तज़क्का, और ये बदला है उस आदमी को कि जिसने अपने दिल की सफाई कर ली। इसके बाद में जो है आइंदा अर्ज किया जाएगा।